नमस्कार दोस्तों, आपका अपने चैनल बेबी केयर विद फन में आपका स्वागत है। तो डियर पेरेंट्स, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि छोटे बच्चों की छाती में जमा कफ कैसे निकालें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि 0 से 5 साल तक के बच्चे को अगर छाती में जमा कफ है और बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम है तो आप उसे एक ही रात में कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला टॉपिक है कि आपको क्या करना है। आपको बच्चे को स्टीम देनी है, यानी कि बच्चे को भाप दें। ऐसा करने से बच्चे का कफ या सर्दी खांसी जुकाम सब सही हो जाएंगे। सेकेंड टिप्स है कि आपको करना क्या है। आपको थोड़ी सी अजवाइन लेनी है, 1 चम्मच, और उसमें 5 से 6 लहसुन की कली लें और अच्छे से तवे पर भून लीजिए। फिर एक रुमाल लेकर या फिर कोई भी सूती कपड़ा लेकर उसे में गरमा गरम इसे रख कर और बच्चे जहाँ सो रहा हो उसके सिराने पर आप इसको रख दीजिए। ऐसा करने से बच्चे का एक ही रात में कफ ठीक हो जाएगा और बच्चे को सर्दी खांसी भी बहुत जल्दी ठीक होगी। दूसरा उपाय है, आपको करना क्या है, ये बहुत अच्छा और असरदार नुस्खा है। आपको करना क्या है, आपको बच्चे को विक्स लेनी है और विक्स बच्चे की छाती पे और बच्चे की पीठ पर आपको विक्स लगानी है। फिर आपको एक तवा गरम करना है। फिर एक रुमाल या फिर एक सूती कपड़े की मदद से बच्चे की छाती की और पीठ की सिकाई करें। ऐसा करने से मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आप रात को ये सब काम करेंगे और सुबह को बच्चे का सारा कफ और सर्दी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। टिप्स है, आपको दोस्तों करना क्या है कि आपको 3 से 4 काली मिर्च लेनी है और काली मिर्च को अच्छे से कूट लेना है और फिर उसको शहद में मिलाकर उसे बच्चे को दिन में 2 से 3 बार चटाएं। ऐसा करने से बच्चे का सारा कफ भी बाहर आ जाएगा और सर्दी खांसी भी बच्चे की ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, पांचवा टिप्स है, आपको करना क्या है, लौंग लेनी है। लौंग का जो आगे का जो पोर्शन होता है फूल सा, आपको उसको गरम करना है, खूब अच्छे से तवे पर भूनना है और फिर उसको घिस से कर अपने बच्चे को शहद में चटाकर उसे चटाएं। ऐसा करने से बच्चे का कफ बाहर निकल जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस।